अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हॉरर स्टोरीज विद हैदर में आपका खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की हॉरर स्टोरी की तरफ, जिसका उन्वान है यूनिवर्सिटी की मोहब्बत। और यूनिवर्सिटी का कैंपस हमेशा रंगीन और खुशगवार था, जहां हर तालिब इल्म अपनी ज़िंदगी के बेहतरीन दिन गुजार रहा था। मगर इन खुशियों में खौफनाक तब्दीली आने वाली थी, जो किसी के वहम और गुमान में भी न थी। मरियम और इमरान दोनों यूनिवर्सिटी के आखिरी साल के तालिब इल्म थे। इनकी मुलाकात एक दिन यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में हुई। मरियम किताबों की दुनिया में डूबी रहती थी और इमरान हमेशा की तरह अपनी जहानत और मुस्कुराहट के साथ था। वो लाइब्रेरी में खिड़की के करीब एक मेज़ पर बैठा था जब इसकी नज़र मरियम पर पड़ी। इसकी नरम आंखों में कुछ खास बात थी, जैसे वो कुछ तलाश कर रही हो। इमरान ने खुद को कुछ लम्हों के लिए रोका और फिर आहिस्ता आहिस्ता इसके करीब आया। इसकी नज़रें इसके चेहरे पर जमी हुई थी और मरियम के साथ बात करने की कोशिश बेख्तियार बढ़ रही थी। क्या तुम ये किताब पढ़ रही हो? इमरान ने हिम्मत करते हुए कहा और इसकी आवाज़ में एक खास नरमी थी। मरियम ने अपनी आंखें किताब से उठाकर इमरान की तरफ देखा और फिर मुस्कुरा दी। इसकी मुस्कुराहट में एक सुकून था जो इमरान को फ़ौरन महसूस हुआ। हाँ, ये एक क्लासिक नावल है। मैं हमेशा इस किताब को पढ़ना चाहती थी। मैंने भी ये सुना है कि ये किताब बहुत खूबसूरत है, इमरान ने कहा। लेकिन क्या तुम इसकी हकीकत में गहराई देख पाती हो? मरियम की आंखों में चमक आई और इसने किताब को एक तरफ रखते हुए कहा, शायद कभी कभी किताबें हमसे ज़्यादा कहानियाँ सुनाती हैं। हम इनके अंदर गुम हो जाते हैं। तुम्हारे अल्फाज में कुछ खास बात है, इमरान ने कहा और इसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट फैल गई। मरियम ने थोड़ी देर के लिए इसकी मुस्कुराहट का जायजा लिया और फिर आहिस्ता से कहा, ये तो है, किताबों की दुनिया में हम सब कुछ भूल जाते हैं। दोनों के दरमियान खामोशी छा गई, मगर ये खामोशी अजीब तौर पर खुशगवार थी। फिर इमरान ने दिल की आवाज़ सुनी और बोला, क्या तुम मेरे साथ चाय पीना पसंद करोगी? मरियम ने एक लम्हे के लिए गौर किया, फिर सर हिला दिया, क्यों नहीं। दोनों कैफ़े की तरफ चल पड़े। दरख्तों की हल्की हल्की हवा और चहचहाते परिंदे जैसे इनकी मोहब्बत को खुशामदीद कह रहे थे। कैफ़े में दोनों एक कोने में बैठे, जहां से बाहर का मंजर साफ दिखाई देता था। मरियम ने पहली बार अपनी पूरी तवज्जो इमरान पर दी और इसके साथ इसकी बातों में ऐसा लुत्फ था कि दोनों घंटों बातें करते रहे। इमरान ने मरियम से अपनी ज़िंदगी के छोटे छोटे ख्वाबों के बारे में बताया और मरियम ने इसे अपने दिल की गहरी बातें सुनाई। इनकी बातों में इतनी मोहब्बत और समझ थी कि वक्त गुजरने का एहसास तक नहीं हुआ। ये वो लम्हा था जब इनके दरमियान एक गैर मामूली रिश्ता शुरू हुआ। इनकी नज़रें एक दूसरे में इस तरह गुम हो गईं जैसे कोई नया आगाज़ हो। चाय ख़त्म हो चुकी थी, मगर वो दोनों वहीं बैठे रह गए, बस एक दूसरे की कुर्बत में खुश थे। मुझे लगता है कि हमें एक दूसरे के साथ बहुत कुछ दरियाफ्त करना है, इमरान ने कहा। इसकी आवाज़ में एक नर्म सरगोशी थी। हाँ, मुझे भी ऐसा ही लगता है, मरियम ने मुस्कुरा कर कहा और फिर इसकी आंखों में एक ऐसी चमक थी जो इमरान के दिल को बेहद सुकून देती थी। मरियम और इमरान के दरमियान एक रिश्ता मजबूत होने लगा, जो न सिर्फ मोहब्बत बल्कि एक दूसरे की समझ से भी जुड़ा हुआ था। वो दोनों एक दूसरे के साथ हर लम्हा गुजारना चाहते थे। इनके दिलों में एक नया जज्बा और मोहब्बत का रंग चमक रहा था। लेकिन कुछ दिनों बाद मरियम की तबीयत में एक अजीब सी तब्दीली आना शुरू होती है। वो जिस लड़की से इमरान ने मोहब्बत की थी, वो अब बदलती जा रही थी। मरियम की मुस्कुराहटें, वो पुरानी चमक बिल्कुल नज़र नहीं आ रही थी और इसकी आंखों में एक गहरी उदासी छा गई थी। इमरान ने महसूस किया कि मरियम कुछ दिनों से चुप रहने लगी थी। वो हर वक्त अपने आप में गमगीन नजर आती थी, जैसे वो किसी अंदरूनी जंग का सामना कर रही हो। एक शाम इमरान ने मरियम को कैफ़े में देखा और उसके करीब जाकर कहा, मरियम, तुम ठीक हो? तुम कुछ बदल रही हो, मुझे बहुत फिक्र हो रही है। मरियम ने कोई जवाब न दिया, बस एक सर्द मुस्कुराहट के साथ इसकी तरफ देखा। फिर अचानक इसकी नज़रें बदल गईं। वो ऐसी नज़र से इमरान की तरफ देखने लगी जैसे वो इसे जानती भी ना हो। इसकी आंखों में खौफनाक चमक थी और एक अजीब सी आवाज़ इसके गले से निकली, तुम्हें क्या लगता है तुम मुझे बचा सकते हो? इमरान ने इसकी तरफ बढ़ने की कोशिश की, मगर मरियम ने अपने हाथ से इसे रोक लिया। इसकी ताकत में एक ज़बरदस्त तब्दीली थी, जैसे वो कोई और शख्स हो। इमरान खौफ से उससे कहता है, मरियम, ये क्या हो रहा है? ये वो नहीं जो तुम सोच रहे हो, इमरान, मरियम ने सर्द आवाज़ में कहा। इसकी आवाज़ में एक शैतानी सरगोशी थी। मैं तुम्हें छोड़ दूंगी, लेकिन तुम मुझे नहीं बचा सकते। इमरान का दिल तेज धड़कने लगता है और इसके अंदर एक शदीद खौफ उठता है।
مریم جس لڑکی کو وہ اپنی زندگی کا حصہ سمجھتا تھا وہ ایک اجنبی ہو چکی تھی اور اس کے جسم میں کوئی دوسری طاقت قابض تھی۔ اس نے فوراً مریم کی حالت سے بچنے کے لیے ایک روحانی عالم سے رابطہ کیا۔ روحانی عالم نے بتایا کہ مریم پر ایک شیطانی قوت نے قبضہ کر لیا ہے جو ایک قدیم روح کی وجہ سے ہے۔ وہ روح ایک عرصہ پہلے اسی یونیورسٹی میں ایک طالب کی شکل میں موجود تھی جس نے غم اور نفرت کی وجہ سے خودکشی کر لی تھی۔ وہ روح اب مریم کے جسم میں آ کر اس کی زندگی کو اجیرن بنا رہی تھی۔ عمران کو یقین ہو گیا کہ اسے مریم کو بچانا ہوگا چاہے اس کے لیے کتنی ہی قربانی دینی پڑے۔ ایک شام جب مریم مکمل طور پر تبدیل ہو چکی تھی عمران نے ایک آخری کوشش کی۔ اس نے مریم کے سامنے روحانی دعائیں پڑھ کر ایک خاص عمل شروع کیا۔ دونوں کے درمیان ایک شدید لڑائی شروع ہو گئی۔ مریم کی آنکھوں میں چمک بڑھ گئی اور وہ انتہائی خوفناک طریقے سے ہنس رہی تھی۔ تم مجھے نہیں روک سکتے عمران نے کانپتے ہوئے کہا۔ میں تمہیں بچاؤں گا مریم، لیکن اس کی آواز میں وہ یقین نہیں تھا جو پہلے تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے مریم کی شکل بدلنے لگی۔ اس کا چہرہ مسخ ہو گیا اور اس کی آنکھوں سے خون کی طرح سرخ روشنی نکلنے لگی۔ اس کا جسم بگڑ کر عجیب و غریب انداز میں مڑنے لگا۔ اب تم بھی میری مانند بنو گے عمران، اس نے شیطانی انداز میں کہا۔ عمران نے خوف کے عالم میں ایک آخری دفعہ دعا کی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ عمل مکمل کرتا مریم کی شکل مکمل طور پر بدل چکی تھی۔ پھر اچانک مریم نے ایک زوردار چیخ نکالی اور اس کے بعد وہ مکمل طور پر وہاں سے غائب ہو گئی۔ عمران کے سامنے اب صرف ایک تاریکی تھی اور اس کی روح میں ایک گہرا سکوت چھا گیا تھا۔ مریم کہیں بھی نہیں تھی اور عمران جانتا تھا کہ وہ اب کبھی واپس نہیں آئے گی۔ اس کا دل لرز رہا تھا اور اسے احساس ہوا کہ وہ جو شیطان تھا وہ اب اس کی زندگی کا حصہ بن چکا تھا۔ اب اس کا خوفناک سوال تھا، کیا مریم واقعی مر چکی تھی یا وہ خود ایک شیطانی قوت میں بدل چکی تھی جو ہمیشہ کے لیے اسے پیچھے چھوڑ گئی؟ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔